दोस्तों आपने इस तरीके की वीडियो बहुत सारी देखी होगी। ऐसे ही कॉमेडी वीडियो आपने अमित बढ़ाना की देखी होगी, इनकी देखी होगी, R2H वालों की। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप इनकी तरह जो है वो अपने वीडियोज़ में साउंड इफ़ेक्ट को ऐड कर सकते हो। मतलब कि ये लोग जो अपने वीडियो में साउंड इफ़ेक्ट लगाते हैं उनको आप कैसे लगा सकते हो, एक कॉमेडी वाली वीडियो कैसे बना सकते हो। तो आज की इस वीडियो में हम वही जानने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखो, जिससे आपको हर एक चीज़ समझा सकूं कि कैसे आप भी अपनी वीडियोस में जो है वो ये फ़नी साउंड इफ़ेक्ट, हंसने वाला या फिर जो भी फ़नी साउंड इफ़ेक्ट होता है वो कैसे लगा सकते हैं। तो वीडियो को एंड तक देखो। वीडियो अगर आप एंड तक देखते हो तो आपको 101% बनाना आ जाएगा। तो चलिए वीडियो को करते हैं शुरू। इनकी तरह कॉमेडी वीडियो बनाने के लिए सबसे पहले आपको कॉमेडी के जो है वो साउंड्स चाहिए होंगे। मतलब कि जो फनी साउंड्स होते हैं उनको आपको लेना है। वो कहाँ से मिलेंगे? वो मिलेंगे आपको यूट्यूब से। तो आपको सिंपल से यूट्यूब पे चले जाना है और वहाँ पे आपको सर्च कर लेना है फनी नो कॉपीराइट। ये सर्च कर लेना है, ठीक है। फनी साउंड इफेक्ट नो कॉपीराइट, ठीक है। अब यहाँ पे आपको नीचे की तरफ काफ़ी ज़्यादा साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे अभी देखो जैसे कि 40+ फनी साउंड इफेक्ट नो कॉपीराइट, ठीक है। ऐसे ही बहुत सारे आपको यहाँ पे मिल जाएंगे अलग अलग तरीके से, ठीक है। तो आपको पहले एक बार इनको प्ले करना है और इनको अच्छे से सुन लेना है, ठीक है। जिससे आपको पता चल जाएगा कि एक वीडियो के अंदर कितने ज़्यादा साउंड इफेक्ट हैं। बस आपको कुछ भी नहीं करना, इन साउंड इफेक्ट्स को आपको जो है वो यहाँ से ले लेना है, ठीक है। सेव कर लेना है। इस तरीके की वीडियो बनाने के लिए आपको एक एप्लीकेशन चाहिए जिसका नाम है कैपकट। कैपकट एप्लीकेशन आपको जो है वो ले लेना है, ठीक है। और ये अपने यहाँ पे बैन है, तो इसके लिए आपको जो है वो डाउनलोड कर लेना है इसको। और उसके बाद यहाँ पे आपको सिंपल से एक VPN कनेक्ट कर लेना है। VPN कोई सा भी ले सकते हो आप, जैसे कि यहाँ पे मैं सुपर VPN यूज़ करता हूँ। आप प्ले स्टोर से इसे डाउनलोड कर सकते हो। जब तक आप VPN अपने फ़ोन से कनेक्ट नहीं करोगे तब तक आपका ये कैपकट नहीं चलेगा, ठीक है। तो आपको सुपर VPN जो है वो कनेक्ट कर लेना है। यहाँ पे हमारा VPN कनेक्ट हो चुका है, आप देख सकते हो। उसके बाद यहाँ से आपको बैक हो जाना है। उसके बाद यहाँ पे आपको आ जाना है कैपकट के अंदर। कैपकट को जैसे ही आप ओपन करोगे यहाँ पे कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करना है और अपने उन क्लिप्स को यहाँ से इम्पोर्ट कर लेना है। तो मैंने क्लिप शूट नहीं करी है, मैंने राउंड 12 का एक वीडियो उठाया है जिसपे मैं आपको लगा के बताऊंगा कि आपको कैसे लगाना है, कौन से सिचुएशन पे, ठीक है, कौन से सीन पे आपको किस तरीके का लगाना चाहिए वो मैं आपको बताऊंगा। तो यहाँ पे मैं ले लेता हूँ उन क्लिप को, यहाँ पे ऐड कर लेना है आपको। और हाँ, इसका एक बेनिफिट और है। यहाँ पे अगर आप कैपकट से एडिटिंग करते हो, मतलब कि कॉमेडी वीडियोस को बनाते हो, प्रैंक वीडियोस को बनाते हो, इस टाइप की वीडियोस को बनाते हो, तो आपको कैपकट ज़्यादा अच्छा पड़ेगा, ठीक है। क्योंकि इसमें आपको कुछ ऐसी चीज़ें दी जाती हैं जिससे आपकी जो परेशानी है, जो आपके साउंड की परेशानी है कि आपको कहाँ से कौन सा फनी साउंड मिलेगा, कहाँ से डाउनलोड करना पड़ेगा, ये वो, यहाँ पे आपको इसके ही अंदर सब कुछ मिल जाएगा। कहाँ से मिलेगा वो मैं आपको बताता हूँ, वीडियो को देखते रहो। एक भी स्टेप मिस करोगे तो आप नहीं बना पाओगे। अब यहाँ पे आपको करना क्या है, हमारी वीडियो जो है वो इम्पोर्ट हो चुकी है। तो आपकी भी वीडियो कुछ इसी तरीके से होगी। आपको अपने हिसाब से इम्पोर्ट कर लेना है, उसमें काट छाट कर लेनी है। उसके बाद अब आपको साउंड कहाँ से ऐड करना है वो मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि यहाँ पे आप देखो इन लोगों की बातें चल रही है और इसमें साउंड इफेक्ट इन्होंने डाल रखा है। तो देखो, कितने में भी कहा, अगर शतक मारा तो मिलेंगे 2 करोड़, वरना 5 लाख। अब देखो इसमें एक बैकग्राउंड चल रहा है, ठीक है, बैकग्राउंड म्यूजिक चल रहा है। तो वो आप जो है वो यहीं से लगा सकते हो। अब यहाँ पे आपको करना क्या है, सबसे पहले इनमें हमको फनी साउंड देना है, ठीक है। तो उसके लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, सबसे पहले वाले मेथड से बता देता हूँ, ठीक है। डाउनलोड करा है उसको हमको इंपोर्ट कैसे करना है। अब यहाँ पे हमको सिंपल से ओवरले दिख जाएगा, ओवरले पे क्लिक करना है, ऐड ओवरले पे जाना है और जो वीडियो हमने डाउनलोड करी है, मतलब जो फनी साउंड जिसमें 25 साउंड है, 30 साउंड है, 50 साउंड है, तो उनको हमको इंपोर्ट कर लेना है। देखो ये कुछ इस तरीके की मेरी वीडियो, इसमें मैंने अपनी फोटो लगा दी थी जिससे मुझे याद रहे कि हाँ ये साउंड इफेक्ट वाला जो है वो वीडियो है। तो यहाँ पे मैंने इसको कुछ इस तरीके से इंपोर्ट कर लिया। अब आपको यहाँ पे करना है, अपनी वीडियो को इंपोर्ट करने के बाद आपको अपने वीडियो के लेयर पे क्लिक करना है और यहाँ पे साइड में स्क्रॉल करना है और यहाँ पे आपको एक चीज़ दिख जाएगा, एक्सट्रैक्ट ऑडियो, ये रहा। इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करोगे इसका साउंड निकल जाएगा। अब यहाँ पे आपको करना क्या है, फिर से ओवरले पे क्लिक कर देना और इस वीडियो को सेलेक्ट करना है और यहाँ पे आपको साइड में स्क्रॉल करके इसको डिलीट कर देना है। अब यहाँ पे आपका साउंड जो है वो आ जाएगा। अब यहाँ पे आप देख सकते हो ये हमारा साउंड है कुछ इस तरीके से। अब यहाँ पे आपको अपने हिसाब से, ठीक है, अपने दिमाग के हिसाब से आपको सोच के लगाना है कि हाँ ये साउंड यहाँ पे बैठेगा तो ज़्यादा मजा आएगा, ठीक है। अब यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे कि साउंड ये है, देखो सुनो, जैसे ये चाटे वाला साउंड है। अब आगे हम करते हैं, कुछ इस तरीके का साउंड है। ये वाला साउंड ज़्यादातर राउंड 2 वाले या फिर जो कॉमेडी चैनल वाले हैं उनके एडिटर्स ज़्यादा ये वाला साउंड यूज़ करते हैं। फिर से सुनाता हूँ, तो ये वाला साउंड और ये वाला साउंड भी ज़्यादा यूज़ करते हैं। देखो
जैसे कि यहाँ पे इसमें टॉस उछल बच्चे पल ये वाला साउंड, उछल बच्चे ठीक है, सुन सकते हो आप। टॉस उछल और ये वाला साउंड भी ज़्यादातर यूज़ करते हैं। देखो हर सिचुएशन पे आज जब आप इंपोर्ट करोगे तो हर सिचुएशन पे लगेगा नहीं, तो यहाँ पे आपको करना है क्या, सबसे पहले इसके ऊपर क्लिक करना है, ठीक है। और हाँ, इसमें एक साउंड मैंने और लिया है, जैसे कि कोई काम फेल हो जाता है या फिर कुछ हो जाता है या फिर किसी की कुटाई हो जाती है कॉमेडी में, तो ये वाला साउंड ज़्यादातर यूज करते हैं। देखो ठीक है, तो कुछ इस तरीके से ये वाला साउंड यूज़ करते हैं। अब यहाँ पे आपको सिंपल से कुछ नहीं करना, अब मैं आपको इनको सेट करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे आपको सिंपल से सबसे पहले कट देना है, कुछ इस तरीके से आपको लेयर पे क्लिक करना है ऑडियो के, और यहाँ पे आपको लेके आना है और यहाँ पे स्प्लिट पे क्लिक करना है, ये कट हो जाएगा। आपको ऐसे ही ऐसे छोटा कर करके इनको कट कर लेना है। तो यहाँ पे मैं इस पर क्लिक करता हूँ, इस पर जाता हूँ और यहाँ का इसको डिलीट कर देता हूँ फालतू की चीज़ों को। फिर से यहाँ पे जाके इसको आराम से कट कर लेते हैं। पास 4-5 जो है वो बैकग्राउंड म्यूजिक, इनको हमको एडजस्ट करना है। अब सबसे पहले यहाँ पे हम इसको लेंगे ऐसे और इसको खिसका के हम ले जाएंगे सिचुएशन के हिसाब से पीछे की तरफ, क्योंकि यहाँ पे होता है कुछ रोने वाला कांड, जैसे कि यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ। जी हम इसको खिसका के ले, अब यहाँ पे जैसे कि ये मारने वाला सीन है, अब यहाँ पे अच्छा लगेगा ये वाला साउंड इफेक्ट। तो देखो कैसे अपने आप यहाँ पे आपको लेके आना है कुछ इस तरीके से, इस साउंड को ऐसे प्रेस करके रखना है और यहाँ पे लाके लगा देना है, ठीक है। कुछ इस तरीके से आगे पीछे हो जाता है, ये लाके छोड़ देना है, ये लग जाएगा। अब देखो यहाँ पे कुछ इस तरीके से लगेगा ये। अब इसी साउंड को अगर मैं कम कर देता हूँ तो ये साउंड कुछ इस तरीके से होगा। देखो अभी यहाँ पे कोई साउंड नहीं है, ठीक है, अभी यहाँ पे कोई आवाज नहीं है, आप देख सकते सुन सकते हो। अब ये देखो आ जाएगा, कितना बढ़िया लग रहा है। देखो ये कितना बढ़िया लग रहा है। तो ऐसे ही आप सिचुएशंस को ढूंढ ढूंढ के आप लगा सकते हो, तो ये भी ऐसे ही करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे मैं लगा के दिखाता हूँ आपको आगे का, जैसे कि यहाँ पे ये लोग बात कर रहे हैं। देखो कितने में भी कहा अगर शतक मारा तो। अब ये चाटे वाला तो ज़्यादातर यूज़ होता है जब थप्पड़ मारते हैं तब, ठीक है। अब ये वाला ज़्यादातर यूज़ होता है, तो हम इसको अच्छे से सेट करेंगे। देखो यहाँ पे अब ये बात कर रहे हैं, देखो कितने में भी कहा। अब जैसे ये वाला सिचुएशन लग रहा है ना कि ये पूछ रहा है कुछ कॉमेडी टाइप का, जैसे कि यहाँ पे लग रहा है कितने में भी कहा, तो यहाँ पे लग रहा है कि कुछ पूछ रहा है, कुछ बकचोदी चल रही है, तो यहाँ पे आपको सिंपल से ये वाला प्लेस कर देना है, ठीक हो। अब सुनो कितने में भी कहा, लेकिन इसका साउंड बहुत ही ज़्यादा है, तो आपको इसको किस तरीके से मैनेज करना है, जिससे आपका ऑडियो जो है वो वोकल और जो आपका साउंड इफेक्ट है वो कैसे मैच होगा। तो आपको करना क्या है, आपको अपने साउंड इफेक्ट पे क्लिक करना है। जब आप प्लेस कर दो उस जगह पे जहाँ पे आपको लगाना है, उसके बाद इसके साउंड को आपको यहाँ पे 50 या फिर 30 करना है, ठीक है। तो यहाँ पे ओके कर देना है। अब ये कुछ इस तरीके से लगेगा। देखो कितने में भी कहा अगर शतक, देखो एकदम प्रोफेशनली मैच हो गया। यहाँ पे ये साउंड था नहीं, मैंने लगाया है। इस पे इस तरीके से क्लिक करोगे और यहाँ पे स्क्रॉल करोगे और यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा कॉपी करोगे, ये कॉपी हो जाएगा। आप इसको खिसका के कुछ इस तरीके से जहाँ पे भी प्लेस करना है वो लगा सकते हो। अब हम आगे देखेंगे कि हमारा कैसा है। देखो जैसे कि अभी हम देखेंगे आगे ये क्या बोल रहे हैं। मिलेंगे 2 करोड़ बनना 5 लाख, ठीक है। अब यहाँ पे देखो आप अपने हिसाब से इनको आप प्लेस कर सकते हो, इन साउंड इफेक्ट्स को। देखो काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है। अब यहाँ पे ये वाला जैसे कि कोई मतलब अचानक से कोई बात हो जाती है तो ये साउंड इफेक्ट आप लगा सकते हो। देखो क्या गुजारा हो रहा है इसमें टॉस उछाल बच्चे। अब जैसे कि ये साउंड है, ठीक है, ये लोग बात कर रहे हैं टॉस उछालने में हमारा गुजारा थोड़ी ना हो रहा है, तो यहाँ पे ये कुछ मतलब आश्चर्य वाली बात कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम इस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे इसके साउंड पे जाके इसको भी हम 30 कर देंगे, ठीक है। ये हम कर देंगे मेरा बच्चे पल, ये देखो और क्या गुजारा हो रहा है इसमें टॉस उछालने में मेरा। और यहाँ पे भी एक सिचुएशन था, एक वहाँ पे भी था, जब वो बोलता मैं अंबाती रायडू हूँ, ठीक है। तो ये आप क्या करेंगे, हम इस पर क्लिक करेंगे। जैसे वहाँ पे लगाना है हमको तो इसको तो यहाँ पे कॉपी करेंगे सबसे पहले और यहाँ पे इसको नीचे लेयर पे ले आकर कुछ इस तरीके से खिसकाएंगे और उस सिचुएशन पे ले जाएंगे, ठीक है। आप इसको लगा सकते हो, देखो कितना अच्छा लगेगा। अभी मैं लगा के दिखाता हूँ। ये यहाँ पे आके कुछ इस तरीके से देखो अभी कैसा लगेगा, ठीक है। देख सकते हो आप कुछ इस तरीके से आप अपने हिसाब से साउंड को मैनेज कर सकते हो। जैसे कि अभी यहाँ पे कुछ नहीं था, अब देखो अभी यहाँ पे कुछ आवाज़ नहीं है। अब फिर से हम लगा के दिखाएंगे, ठीक है।
अब यहाँ पे मान लो ये लड़की हिलवा दी, ठीक है। अब यहाँ पे भी आप वो वाला साउंड लगा सकते हो, वो फनी सा साउंड, तो उसको हम यहाँ पे लेके आएंगे, ठीक है। जैसे कि ये रहा, ठीक है। इसको हम करेंगे यहाँ से थोड़ा सा कॉपी, क्योंकि एक साउंड को हमको कॉपी करना होगा, ठीक है, और उसको वहीं पे छोड़ देना। अब यहाँ पे इसको हम खिसका के लेके जाएंगे। अबे लड़की हिलवा दी, ठीक है, तो ये साउंड हम यहाँ पे रख देंगे, ये देखो। अबे लड़की हिलवा दी। अबे देखो यहाँ इसके बाद कुछ भी नहीं है, तो यहाँ पे हम इसको लाके ऐसे कुछ इस तरीके से रख देंगे। अब देखो यहाँ पे ये कुछ इस तरीके से बनेगा। अबे लड़की हिलवा दी। अबे लड़की, थोड़ा सा और आगे करेंगे जिससे प्रोफेशनल लगे, देखो। अबे लड़की हिलवा दी। अबे कितना बढ़िया लग रहा है ना। अभी आप इसके साउंड को भी अच्छे से मैनेज करो, नहीं सुनाई दे रहा है। अबे लड़की, देखो कैसा लग रहा है। अबे लड़की हिलवा दी। अबे लड़की दिखाता रहेगा हमें। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पे एक बात ये और बोलेगा कि तू कौन है, तो ये बोलेगा अंबाती रायडू, ठीक है। तब वहां पे भी आप एक साउंड लगा सकते हो, देखो यहाँ। अबे तू है कौन तू? अंबाती। अब यहाँ पे इस पे भी ज़्यादा अच्छा लगेगा। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, इस साउंड क्लिप को कुछ इस तरीके से कॉपी करेंगे और यहाँ पे लाके छोड़ देंगे, देखेंगे ये क्या होगा। अबे तू है कौन तू? अब यहाँ पे ये थोड़ा सा फनी लग रहा है, तो इसको हम यहाँ पे कुछ इस तरीके से लगा देंगे, देखो। है कौन तू? अंबाती रायडू। ये यहाँ पे अच्छा लग रहा है तू है कौन तू? अंबाती रायडू। और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा ऑडियो का। मान लो आपने ऑडियो में MP3 में कर लिया है, तो आप सिंपल से साउंड इफेक्ट में जाके, ठीक है, और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा गैलरी का, ठीक है। आप ये सेकंड वाले पे क्लिक करना, माई फ्रॉम डिवाइस पे जाना, और यहाँ पे आपके साउंड खुल जाएंगे, ठीक है। अब जहाँ पे भी आपने वो हंसी वाला साउंड रखा होगा, जैसे कि मैं यहाँ पे दिखाता हूँ आपको, मैंने रखा हुआ है, 1-2 रखा होगा, ये वाला। अब इसको मैं यहाँ पे प्लस वाले पे क्लिक करके इसको यहाँ पे लगा दूंगा। अब यहाँ पे जैसे कोई बात चल रही है, देखो यहाँ पे, ठीक है। अब यहाँ पे ये देखो कुछ इस तरीके से बात हो रही है। एम्पायर साहब माइक स्टंप वाला। अब यहाँ पे कुछ इस तरीके से हम इसको आगे ले जाएंगे। अब देखो कैसा लगेगा। एम्पायर साहब माइक स्टंप वाला। तू जाना हटाई। तो कुछ इस तरीके से लग रहा है, ठीक है। तो आप साउंड भी लगा सकते हो इसमें, तो कुछ इस तरीके से आप इंपोर्ट करके लगा सकते हो। अब चलो ये सारी बातें तो हो गई कि हमने लगा दिया है, ठीक है। अब मैं बोल रहा था कि यहाँ पे आप एक चीज़ और कर सकते हो, जिससे आपका जो कॉमेडी वीडियो होगा वो और भी अच्छा तरीके से बन जाएगा। उसमें आपको यहाँ पे क्या करना होगा, यहाँ पे सिंपल से आपको ऑडियो वाला ऑप्शन दिख रहा है, उसके बगल में यहाँ पे आपको इफेक्ट्स दिख रहे हैं। इफेक्ट्स पे जैसे क्लिक करोगे, इसके अंदर यही खासियत है कि यहाँ पे आपको सारे साउंड मिल जाते हैं, वो भी कैटेगरी वाइज। जैसे कि आपका कोई परफॉर्मेंस चल रहा है, स्टेज वगैरह पे आप परफॉर्मेंस कर रहे हो, तो यहाँ पे उसके हिसाब से बहुत सारे आपको साउंड मिल जाते हैं, देख सकते हो। जैसे कि चीयरिंग वगैरह का हो गया, ठीक है, जैसे कोई चीयर करता है, क्लैपिंग वगैरह का हो गया, देखो, वॉव का हो गया, और यहाँ पे तालियों का हो गया, चीयरिंग का हो गया। जैसे कोई चीयर कर रहा है, आप स्टेज शो कर रहे हो, तो समझ सकते हो, आप यहाँ से ले सकते हो। या फिर अगर आप हंसी वाला चाहते हो, तो यहाँ से आप ले सकते हो। बहुत सारे आपको साउंड इफेक्ट देखने को मिल जाएंगे। आपको अपने सिचुएशन के हिसाब से बस देखना है कि कहाँ पे लगाना है। बस प्लस वाले आइकॉन पे क्लिक करके आप वहाँ पे लगा सकते हो। जैसे कि यहाँ पे देखो देखो, आपको बहुत सारे यहाँ पे साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे, देखो। आप इनको अपने वीडियो के हिसाब से लगा सकते हो। यहाँ पे अगर फाइट का कोई सीन है, तो यहाँ पे भी आपको बहुत सारी चीज़ें मिल जाती है, जैसे कि फायरिंग की, बम दगने की, फाइट में पंच मारने का साउंड इफेक्ट, चाकू का, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बहुत सारे मिल जाएंगे। अब आप इन्हें अपने हिसाब से लगा सकते हो। जिसको मान लो मेरा ये सीन है, अब यहाँ पे मुझे लगाना है इस साउंड इफेक्ट, तो बस आपको डाउनलोड करना है और प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है। ये कुछ इस तरीके से साउंड इफेक्ट लग जाएगा, देख सकते हो आप यहाँ पे, ठीक है। आप इसकी आवाज़ को भी मैनेज कर सकते हो, आप इसे मूव भी कर सकते हो, ठीक है। आप इसे चाहे जहाँ रखना चाहते हो वो रख सकते हो। जैसे कि यहाँ पे देखो, देखो कुछ इस तरीके से आप यहाँ पे लगा सकते हो। बस आपको यहाँ पे क्लिक करना है, ऑडियो पे, इफेक्ट पे जाना है, आपको यहाँ पे सारे के सारे साउंड मिल जाएंगे। अगर आपको कोई साउंड नहीं मिल रहा है, आप नहीं समझ पा रहे हो कि मुझे ये साउंड चाहिए, तो यहाँ पे आप सर्च भी कर सकते हो। जैसे कि हम यहाँ पे सर्च करेंगे, जैसे कि यहाँ पे हमने सर्च किया लाफ। अब यहाँ पे जैसे हमने सर्च किया, अब लाफ से रिलेटेड जितने भी मतलब कि साउंड इफेक्ट हैं, वो सारे के सारे आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। आप अपने हिसाब से एक एक सुन के लगा सकते हो। आई होप आपको हर एक चीज़ क्लियर हो गया होगा। आपको राउंड टू हेल की तरह, या फिर जो भी बनाते हैं फनी वीडियोस, उनकी तरह वीडियो बनाना आ गया होगा, साउंड भी इंपोर्ट करना आ गया होगा। आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। टाटा बाय बाय एंड लव यू।